Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Question number 13. Explain the interpretation of Charles Darwin when he observed a variety of small black bird on Galapagos Island. चार्ल्स डार्विन ने क्या किया था? चार्ल्स डार्विन ने ऑब्जर्व किया था वैरायटी ऑफ स्मॉल ब्लैक बर्ड्स को, जो थे फिंचेस. उनसे उन्होंने प्रपोज की थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन. क्या पॉस्टुलेट्स दिए उन्होंने कहा दैट फूड, स्पेस और रिसोर्सेज लिमिटेड हैं. स्पेस लिमिटेड है, वहां पे फूड लिमिटेड है और बाकी सारे रिसोर्सेज भी लिमिटेड हैं. तो विद इन स्पीशीज और वैरायटी ऑफ स्पीशीज में स्ट्रगल होता है फॉर एग्जिस्टेंस. नेचर क्या करता है? अगर स्ट्रगल करेंगे दो चीज, कंपटीशन करेंगे दो चीज, तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होगा. जो ज्यादा फिट होगा उस एनवायरनमेंट के, लिमिटेड रिसोर्सेज के, लिमिटेड एनवायरनमेंट के, वो सर्वाइव करेगा. सो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट होगा. ऑल इंडिविजुअल्स शो वेरिएशन एक्सेप्ट आइडेंटिकल ट्विन. आइडेंटिकल ट्विंस को छोड़ के बाकी सभी में क्या है? वेरिएशंस हैं. डार्विन ने बिलीव किया दैट ये जो वेरिएशंस हैं, दिस विल लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज. वेरिएशंस की वजह से न्यू स्पीशीज आती हैं. दिस वाज क्वेश्चन नंबर 13.